घर की बड़ी बहू बनना किसी अभिश्राप से कम नहीं होता है। फ्रेंड्स, हम अपने मायके में 4 भाई बहनों में सबसे छोटे थे। बड़े ही लाड प्यार से पले थे, कोई भी काम धाम नहीं करते थे क्योंकि हमारे से बड़ी हमारी 2 बहनें थी, वो सारा काम संभाल लेती थी, हम बस खाना पीना खेलना। लेकिन हमारी शादी ज्वाइंट फैमिली में हो गई और हम यहाँ पे घर की सबसे बड़ी बहू बन गए। हमको कुछ भी नहीं आता था। मेरी सास छोटी छोटी बातों पे बहुत डांटती थी कि क्या सीख के आई अपने घर से, यही सिखाया है तेरी माँ ने। फिर भी हमने इतनी बड़ी फैमिली को किसी तरह से एडजस्ट किया। यहाँ तक कि मेरे पति भी सपोर्ट नहीं करते थे, वो भी पूरी फैमिली का साथ देते थे और मुझे ही डांटते थे। लेकिन जब हमारी छोटी देवरानी आई तो मेरी सास बड़े ही प्यार से उसको रखती थी। हमको समझ नहीं आया वो ऐसा भेदभाव क्यों करती थी। फिर